गुड मॉर्निंग। श्री नंदीश्वर विद्यालय द्वारा संचालित ऑनलाइन क्लासेस में आपका स्वागत है। आज हम कक्षा 9th का विषय विज्ञान अध्याय 12 ध्वनि पढ़ेंगे। तो ध्वनि वाला जो चैप्टर है, अभी तक अपन पराशब्द ध्वनि के अनुप्रयोग पढ़ चुके थे। अब उनके बाद कुछ क्वेश्चन जो इम्पोर्टेंट हैं, वो 2 पॉइंट जो बचे हुए थे वो आज इस वीडियो में ख़त्म हो जाएंगे, वो आपका अध्याय भी समाप्त हो जाएगा। तो सबसे पहले अपन सोनार की बात करते हैं कि सोनार क्या है, यानी कि सोनार पद्धति क्या है। तो देखिए, एक ऐसी औद्योगिक युक्ति, मतलब एक ऐसी औद्योगिक युक्ति जिसके माध्यम से जिसमें ध्वनि की पराश्रव्य तरंगों का उपयोग किया जाता है, जिसमें ध्वनि की पराश्रव्य तरंगों का उपयोग किया जाता है, जो जल में स्थित जो पिंड होते हैं, इन पिंडों की दूरी और स्थिति और दिशा का या स्थिति का पता लगाते हैं, दिशा आदि का पता लगाते हैं, सोनार कहलाते हैं। यानी कि यही सोनार पद्धति है। तो सोनार पद्धति किसे कहते हैं? एक ऐसी औद्योगिक युक्ति जिसमें ध्वनि की पराश्रव्य तरंगों का प्रयोग करके जल में स्थित पिंडों, उनकी दूरी तथा उनकी स्थिति का पता लगाया जाता है, सोनार कहलाती है, सोनार पद्धति कहलाती है। अब इसके बाद अपने कुछ पॉइंट जो छूटे थे उनमें अपन देखते हैं। पहले मानव कर्ण की संरचना, उसके बाद अपना जो नेक्स्ट पॉइंट है वो मानव कर्ण की संरचना के मानव कर्ण किस प्रकार। तो आपकी जो बुक्स है उस बुक्स में एक चित्र बना हुआ है मानव कर्ण का, उसके लिए देखिए। तो हम आपको वैसे ही बताते हैं कि मानव जो कर्ण होता है, मानव के कान की बात कर रहे हैं, इसकी 3 भाग होते हैं। एक तो बाहरी कर्ण जिसको अपन पल्लन कहते हैं, जो बाहर जिस पिल्ला टाइप का बना है ना, जिस प्रकार अपन जानते हैं दिख रहा है पिल्ला है, इनकी बाहरी। एक होता है मध्य कर्ण और एक होता है आंतरिक कर्ण। मतलब जो मानव कर्ण है वो 3 भागों में बटा है, बाहरी कर्ण, मध्य कर्ण और आंतरिक कर्ण। अब सबसे पहली बात आती है बाहरी कर्ण की, कि बाहरी कर्ण क्या है। तो बाहरी कर्ण को हम कर्ण पल्लवन या पिन्ना कहते हैं। जो बाहरी कर्ण है इसको कर्ण पल्लवन या पिन्ना कहते हैं, जो परिवेश से ध्वनि को एकत्रित करता है, जो परिवेश से ध्वनि को एकत्रित करने का कार्य करता है। और एकत्रित ध्वनि जो श्रवण नलिका है, जो सुनने की जो अंदर को नली गई, इस नलिका से होती हुई कर्णपट्ट से टकराती है, जिससे कर्णपट्ट कंपन करने लगता है। इतना काम यहाँ हो जाता है। तो बाहरी कर्ण क्या है? बाहरी कर्ण कर्ण पिल्लन या पिन्ना कहलाता है, जो परिवेश से ध्वनि को एकत्रित करने का कार्य करता है। और एकत्रित ध्वनि श्रवण नलिका से होते हुए हमारे कर्णपट्ट से टकराती है, तो हमारे जो कर्णपट्ट हैं कंपन करने लगते हैं। तो अब मध्य कर्ण क्या कार्य करता है? तो मध्य कर्ण का जो कार्य है, तो कि मध्य कर्ण में 3 अस्थियां होती हैं। जो मध्य कर्ण है, जो कान के अंदर का जो भाग होता है, 3 हड्डियां होती हैं, अस्थियां, जिन्हें अपन मेलियस कहते हैं। क्या कहते हैं? मेलियस, इनकस एवं स्टेप्स कहते हैं। तीनों के नाम हैं, मेलियस, इनकस और स्टेप्स कहते हैं। ये अस्थियां होती हैं, ये ध्वनियों की जो ध्वनि होती है, इनको ध्वनि को कई गुना बढ़ा देती हैं। मतलब ये जो मध्य कर्ण में जो 3 अस्थियां होती हैं, तीनों अस्थियां जो ध्वनि होती है इसको कई गुना बढ़ा देती हैं। तो मध्य कर्ण इन तरंगों को यांत्रिक कर्ण तक पहुंचा देता है। जो आंतरिक कर्ण है अपना, उस आंतरिक कर्ण तक ही पहुंचाने का कार्य करता है। तो मध्य कर्ण जो ध्वनि को सुनने के बाद कई गुना बढ़ाने के बाद इसको आंतरिक कर्ण तक पहुंचा देता है। तो फिर आंतरिक कर्ण का क्या कार्य है? आंतरिक कर्ण क्या करता है? तो आंतरिक कर्ण में कर्णावर्त द्वारा दाब परिवर्तनों को विद्युत संकेतों में परिवर्तित कर दिया जाता है। जो आंतरिक कणों में जो कर्णावर्त है ना, उसके द्वारा दाब परिवर्तनों को क्या किया जाता है? विद्युत संकेतों में परावर्तित कर दिया जाता है। तो ये संकेत जो है श्रवण नलिकाओं के द्वारा मस्तिष्क से प्रेषित किए जाते हैं, और इस प्रकार मस्तिष्क के द्वारा ध्वनि का फिर अनुभव किया जाता है। ये अपना मानव कर्ण की जो हो गई ना संरचना, आप चित्र में देख लेना, और आपके मानव कर्ण की संरचना के भाग हो गए। अब अपन आ जाते हैं किसी तरंग के गुणधर्म। तो अपन तरंग जो पढ़ चुके थे, इन तरंगों में बनाते हैं तरंग के गुणधर्म। तो पहले अपन तरंगों की बारे में बात करते हैं। जो तरंगें जो होती हैं वो 2 प्रकार से बोलते हैं, क्या? अनुप्रस्थ तरंगें और अनुदैर्घ्य तरंगें। तो अनुप्रस्थ तरंग के लिए भी
अपन बात करते हैं कि अनुप्रस्थ तरंगें किस प्रकार चलती हैं। तो अनुप्रस्थ तरंगें जो होती हैं वो श्रृंग तथा गर्त के रूप में चलती हैं। किसके रूप में? श्रृंग एवं गर्त के रूप में चलती है। तो श्रृंग और गर्त के रूप में किस प्रकार चलती है? जिस प्रकार हम देख सकते हैं कि अगर मान लीजिए कि कोई रस्सी बंधी हुई है, क्या बंधी हुई है? कोई रस्सी बंधी हुई है, तो रस्सी से एक खूंटे से एक रस्सी बंधी हुई है ऐसे। जब इसको पकड़ करके पहले ऐसे हिलाते हैं तो ये रस्सी है ना ऐसे ऐसे होती है। अब ये रस्सी इस प्रकार हुई ना, तो जो ऊपर का जो हिस्सा होता है वो श्रृंग कहलाता है और जो नीचे का हिस्सा होता है उसको अपन गर्त बोलते हैं। तो अनुप्रस्थ तरंगें दो तरीके से कार्य करती है। कौन? दो तरीके से चलती है। किस प्रकार? श्रृंग एवं गर्त के रूप में, ठीक है ना। तो पहले अनुप्रस्थ तरंग किसे कहते हैं जानते हैं कि वे तरंगें जिनमें माध्यम के कणों की गति की दिशा तरंग संचरण की दिशा के लंबवत होती है, अनुप्रस्थ तरंगें कहलाती है। यानी कि वे तरंगें जिनमें माध्यम के कणों की जो गति की दिशा है ना तरंग संचरण की दिशा के लंबवत होती है, क्या कहलाती हैं? अनुप्रस्थ तरंगें कहलाती हैं। ये तरंगें श्रृंग एवं गर्त के रूप में चलती हैं या संचरण होती हैं। जैसे किसी एक उदाहरण के लिए बोल सकते हैं कि जैसे किसी एक रस्सी का सिरा किसी खूंटे से बांधकर उसे दूसरे हाथ से हिलाने पर वो ऊपर नीचे जाती है, तो ऊपरी वाले भाग को श्रृंग तथा नीचे वाले भाग को गर्त कहते हैं। इसी प्रकार इन तरंगों के गुणधर्म की बात करते हैं। तो किसी भी तरंग के, कोई सी भी तरंग, उन तरंगों के गुणधर्म की बात करें, किसी तरंग के गुणधर्म क्या हो सकते हैं? तो सबसे पहले किसी भी तरंग के गुणधर्म निम्न हो सकते हैं। तरंग कंपन करके, अगर कोई तरंग है ना तो कंपन करते स्रोत द्वारा आवृत्ति विक्षोभ के कारण उत्पन्न होती है। जो आवृत्ति विक्षोभ होता है उसके कारण ही हमेशा उत्पन्न होती है। नंबर 2 कि तरंग के कारण ऊर्जा का स्थानांतरण होता है, ना कि किसी पदार्थ का। जैसे एग्जाम्पल आप ले सकते हो कि कोई तालाब में एक बर्फ का टुकड़ा डला है या पत्ता डला है, अगर उसके पास में आप पत्थर फेंको तो उसमें विक्षोभ उत्पन्न हो जाते हैं, गोल गोल चक्कर टाइप के बनते जाते हैं। तो आप देखेंगे वो गोल चक्कर बहुत बड़ा हो जाता है। तो अपन क्या ये कह सकते हैं जहाँ अपन ने पत्थर फेंका है वह पत्थर का जहाँ गिरा था वहाँ का पानी क्या वहाँ तक पहुँच गया? नहीं, केवल उस जगह के जो अणु हैं उन्होंने दूसरे बगल एक दूसरे को ऊर्जा दे करके ये विक्षोभ उत्पन्न कर लिया, लेकिन वहाँ का जो पदार्थ था वो वहीं का वहीं है, केवल किसका स्थानांतरण हुआ है? ऊर्जा का, पदार्थ का नहीं। तो अपन बोल सकते हैं तरंग के कारण ऊर्जा का स्थानांतरण होता है, ना कि पदार्थ का। तो तरंग के कारण तीसरा पॉइंट अपन बोलेंगे कि तरंग के माध्यम के कण संचरित नहीं होते हैं, वे अपनी मूल स्थिति में ही कंपन करते हैं। मतलब अपने आसपास के कणों को क्या करते हैं? ऊर्जा को स्थानांतरित करते रहते हैं। अगले पॉइंट की बात करते हैं कि नंबर 4 की तरंग की जो गति होती है माध्यम की प्रकृति पर निर्भर करती है। जो तरंग की जो गति होती है वो हमेशा माध्यम पर निर्भर करती है, किस माध्यम में कैसी होगी। जैसे निर्वात में कुछ अलग हो सकती है, किसी भी तरंग की चलने की दर, और जल में कुछ अलग हो सकती है, कांच में कुछ अलग हो सकती है। तो माध्यम जो बदल जाएंगे तो तरंग की गति भी बदल जाएगी, प्रकृति। तरंग स्रोत की गति कंपन या कंपन पर नहीं, कंपन से उनको कोई लेना नहीं, कैसे देना है उसका जो मीन्स है अपन यही बोल सकते हैं कि तरंग की गति माध्यम की प्रकृति पर निर्भर करती है, ठीक है ना। अगला पॉइंट है जो 5वां है कि तरंग की गति यदि तरंग स्रोत के चारों तरफ का माध्यम अगर एक समान है, जो तरंग है उनकी तरंग के चारों ओर का जो माध्यम अगर एक समान है तो ये तरंगें गति भी जो मतलब सभी दिशाओं में कैसी होगी? समान रहती है। मतलब तरंगों की जो गति होगी वो सभी दिशाओं में समान होती है। तो किसी भी तरंग के निम्नलिखित गुण हो सकते हैं, इसलिए अपन किसी का भी बोल सकते हैं। तो अब एक क्वेश्चन जो आखिरी इस पार्ट में बचा था कि अनुप्रस्थ एवं अनुदैर्घ्य तरंगों में क्या अंतर है, एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आ जाता है। तो अपन देखते हैं कि अनुप्रस्थ अनुदैर्घ्य तरंगों में क्या अंतर है। तो सबसे पहले हम आपको अनुप्रस्थ तरंगें बता चुके थे कि अनुप्रस्थ तरंगें क्या कहलाती हैं। तो अपन बोल सकते हैं इन तरंगों में माध्यम के जो कण हैं तरंग संचरण की दिशा के लंबवत होते हैं, यानी कि कंपन करते हैं। तो अपन अनुदैर्घ्य तरंगों में बोल सकते हैं कि इन तरंगों में माध्यम के कण तरंग की संचरण की दिशा में कंपन करते हैं।
नंबर 2, ये जो तरंगें होती हैं श्रृंग एवं गर्तों के रूप में चलती हैं। जो अनुदैर्घ्य तरंगें होती हैं श्रृंग एवं गर्तों के रूप में चलती हैं। और अनुदैर्घ्य तरंगें जो हैं वे तरंगें संपीड़न एवं वेलन के माध्यम के आधार पर चलती हैं। नंबर 3 के वे ठोसों में तथा द्रवों की ऊपरी सतहों पर ही उत्पन्न होती हैं, जबकि अनुदैर्घ्य तरंगें हैं ये ठोस द्रव गैस तीनों जो माध्यम है इनमें संचरित होती हैं। फिर इसके बाद है इनके संचरित होने की से जो माध्यम है ना तो दाब तथा घनत्व के में परिवर्तित नहीं होता, मतलब दाब और घनत्व में भी कभी भी परिवर्तन नहीं होता अगर तरंगों का संचरण हो रहा हो तो। लेकिन इनके संचरित होने से माध्यम है ना, इनके माध्यम जैसे दाब या घनत्व है इनमें परिवर्तन हो जाता है। आपका जो ध्वनि वाला चैप्टर था आज खत्म हुआ, समाप्त हो चुका है। अपन नेक्स्ट वीडियो में अगर नेक्स्ट वाले पार्ट पर मिलेंगे। जब तक आप अपनी समस्याओं का समाधान कर लें और दूसरा आदि बनाते रहें और संबंधित टीचर से आकर के विद्यालय में संपर्क कर सकते हैं। थैंक यू।